वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हिदायत पर रहीम यार खान में मुमकिन सैलाब के पेश नज़र बड़े पैमाने पर इनखला ऑपरेशन किया गया। कमिश्नर बहावलपुर और डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान ने बराह रास्त निगरानी में 7,000 से ज्यादा अफराद को मुतासरा इलाकों से महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। इस ऑपरेशन में 24 बोट्स इस्तेमाल की गईं और लोगों को बर वक्त महफूज मुकाम तक पहुंचाया गया। सैलाब जदगान के लिए 12 फ्लड रिलीफ कैंप्स कायम किए गए, जहां रिहाइश, खुराक और तिब्बी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। कैंप्स में मुतअद्दी अमराज से बचाव के लिए सफाई और फ्यूमिगेशन का खुसूसी इंतजाम किया गया है, जबकि करीबी मुकामात पर क्लिनिक ऑन व्हील भी मौजूद हैं ताकि फौरी तिब्बी इमदाद फराहम की जा सके। इंतजामिया के मुताबिक मुतासरीन की मुकम्मल देखभाल और बहाली के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जा रहे हैं।